लड़ाई करने के लिए रेडी हो गए हैं। किसी भी वक्त अटैक हो सकता है। अच्छा नहीं देख रहे, लड़ लो। इनको लगता है ना जब कोई इनको देख रहा है तो ये लड़ना रुक जाते हैं। सो ही कम बैक है। फ्रिज नहीं खुलेगा, सीटें लगाने लग जाते हैं। इस तरह ये लाडियाँ देते हैं। पर बैठी हुई है कैंडू, सीढ़ियों पे बैठे हुए हो। ये नींद में लग रही है, कैसे इकट्ठी होकर बैठी हुई है, कवर्ड होके। हाथ भी नहीं नज़र आ रहे इसके फ्रंट। और ये हेज़ल है और ये स्नो है। स्नो माशाल्लाह हेल्थ वाइज माशाल्लाह माशाल्लाह। बचपन में थोड़ा सा था कमज़ोर, लेकिन बड़े होते थे। और ये माशाल्लाह स्नो की निस्बत थोड़ा सा कम हेल्दी है, बट एक्सेप्टेबल, प्यारा लगता है। हेज़ल फेस दिखाओ। अब ये स्नो साहब भी आ गए हैं। आदिया नहीं है। इसका ये तरीका है बताना कि आता है, प्यार करता है, फिर उधर फ्रिज के पास जाके खड़ा होता है, इशारा करता है खोलो इसे। इसका यही तरीका होता है बताने का। और फ्रिज के पास से इसलिए जाते हैं क्योंकि फ्रिज के अंदर होती है कलेजी, बॉइल्ड करके इसमें रखते हैं और इनको देते हैं जब भी इनको ज़रूरत होती है। अभी मुझे हुआ है फ्लू और मैं कुछ दिनों से बीमार भी थी, फ्लू ने भी अटैक कर दिया। सो आई एम ट्राइंग टू रिकवर इट। एंड अब देखो इसको, अब ये इन दोनों की कभी भी लड़ाई हो सकती है। खेलते हैं पता नहीं, लड़ते हैं। रात को ऐसा हुआ था कि ये सारे के सारे बच्चे बाहर थे और हम सब सो गए थे। तो बाहर मतलब इसी एरिया में थे। तो ये चारों बिल्लियाँ इकट्ठी थी, जाग रही थी, ये लड़ने लग पड़ी। इतनी ज़ोर से लड़ी हैं कि ऐसे लग रहा था कि कोई इंसान दरवाज़ों में बज रहा है। दरवाजे इतनी ज़ोर से खड़क रहे थे बाहर। तो बाहर के देखा तो ये लोग लड़ रहे थे कि पता नहीं खेल रहे थे। ये इस तरह से, इनको इस तरह से लड़ी करो तो ये ना इनको मज़ा आता है। उसको आंखें भी बंद होंगी, इसको सुकून मिलता है ना। तो ये बहुत ज़्यादा ना शरीफ शरारती बच्चा, मतलब मासूम है। इसने तबाही भी सबसे ज़्यादा घर में यही मचाता है। इसको पता नहीं लगता, चीज़ें ख़राब कर देता है, लेकिन मासूम है। जो इंटेंशनली नहीं करता वो सब साफ पता लग जाता है। ये जो जनाब है ना स्नो, ये बहुत गुस्से का तेज़ है और ये इंटेंशनली गुस्सा अगर इसको तंग ना करो तो बहुत अच्छा है, तंग करो तो गुस्सा निकालता है। स्टार्ट हो गई हैं तो ये जनाब ज़मीन पर थोड़ा कम बैठना स्टार्ट होगी, इसलिए हमने कुशन्स भी रखती हैं ताकि ये कुशन्स के ऊपर बैठ जाया करें अगर इनको सर्दी लगे। सो अभी बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं है, लेकिन सर्दी थोड़ी थोड़ी आ गई है। तो अभी ये देखें, इसका एक तो ये जगह, इनकी जगह फिक्स होती हैं। जिसने जहाँ पर बैठना होता है रोज़ वो वहीं पे बैठता है, वहीं पे सोता है। इनकी फ़िक्स जगह है, खुद से डिसाइड करते हैं। स्नो के बैठने का स्टाइल है, ऐसे टेक लगाते हैं और ऐसे बैठ जाता है। और ख़ास तौर पे ये उन जगहों पे कैट्स बहुत आती हैं जहाँ पे सफाई हो रही होती है। अब जैसे कि इस जगह की भी सफाई होनी थी और होने वाली थी, तो ये यहाँ पर आके बैठ के। इसको भी नहीं पता इस चीज़ का, बट अनइंटेंशनली ये इस तरह होता है। इसका और हेज़ल के फेस में थोड़ा सा फ़र्क है कलर, और दूर से देखो तो इतना, जो कोई फर्स्ट टाइम इनको देखे तो वो डिफरेंस फील नहीं कर सकता, लेकिन इनमें थोड़े से डिफरेंस है। क्या देख रहे हो? से हाय, वो अपनी टेल से हाय कर रहा है। What you're looking at?